आप लोगों ने वो कहावत सुनी होगी, बड़े बुजुर्ग कहते हैं कि एक दूसरे की बुराई मत करेंगे, दीवालों के भी कान होते हैं। आइए सुनाएंगे, आइए चलिए। आवाज आ रही है। हाँ, सच में खुशबू आ रहे हैं तो उसकी आवाज आ रही है। तो इसको कहते हैं दीवालों के भी होते हैं कान, जो रहेगा।